हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज है 16 जून और कल थी 15 जून। और कल शाम को बहुत नहीं, थोड़ी बहुत तो बारिश आई थी और आंधी बहुत आई थी। तो बारिश आई है तो अभी हम मिट्टी के बनाएंगे और घर बनाएंगे। तो मैं आपको भी दिखाती हूँ। हम बहुत मस्ती करेंगे आज, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी अभी। तो फ्रेंड्स, हम इसके ऊपर मिट्टी डाल रहे हैं और बना रहे हैं अभी कमरा। और मेरा भाई है थोड़ी दूर से मिट्टी ला रहा है इधर, और हम बना रहे हैं कमरा। तो ये थोड़ा कमरा बन चुका है। तो इसके अंदर इसके ऊपर हम मिट्टी के, ये हमारे यहाँ डूली बोलते हैं, तो ये डूली हम इसके ऊपर रख रहे हैं, हम तीनों बनाकर। तो इधर हम दोनों भाई बहन इस कमरे की सीढ़ियाँ बना रहे हैं। तो ये हमारा कमरा है और इधर हम तीनों बना रहे हैं झोपड़ा। तो फ्रेंड्स, ये देखो हमारा कमरा अभी तो कितना बना है। और अभी हम इसके और डेकोरेट करेंगे कमरे को। और ये देखो हमने एक झोपड़ा बनाया है और इसके आगे हम बनाएंगे चौकी। फ्रेंड्स देखो, ये कमरा बन चुका है और इधर मैं बना रही हूँ सीढ़ियाँ। बन चुकी हैं ये सीढ़ियाँ। इसे बनाने में हमने बहुत मेहनत की है और देखो कितना अच्छा लग रहा है। आप भी बनाइएगा और इस बारिश के मौसम का आनंद लीजिएगा। तो देखो, ये मालकिन है इस कमरे की, ये चढ़ रही है सीढ़ियों पर। चक चक, ये देखो चढ़ गई, ये नीचे चढ़ेगी, ये उतर गई, सीधी वहाँ पहुँच गई। तो ये देखो हम इसे बना दी है और हमें बनाते हुए बहुत मज़ा आ रहा है इधर। आप भी बनाइएगा ज़रूर। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे बना रहे हैं पड़वा। अभी हम इधर बनाएंगे दरवाज़ा और इधर खिड़कियाँ बनाएंगे। और हाँ, हम तीनों जिस मौसम के हम तीनों इधर है ना, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। और आप भी है ना ऐसे ही बनाइएगा पड़वे वगैरह, आप भी बहुत इंजॉय कीजिएगा। अभी हमें बनाना है आधा, आप सब लोग बहुत ही इंजॉय कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा ऑलरेडी घर बन चुका है, तो चलिए इसके अंदर चलते हैं। तो इधर से हम जाएंगे अंदर, बस मैं इधर से जाऊंगी। और इधर अंदर आकर हमने लगाए हैं 2 फ्लावर, फिर इधर लगाए हैं और फिर हमने छोटे छोटे पेड़ लगाए हैं। इनके छाया के लिए लगाए हैं पेड़। फिर यहाँ पे हमने बनाया है झोपड़ा और यहाँ पे देखो बैठे हैं सब, डूलिया बोलते हैं हमारे यहाँ। आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और ये हमारा कमरा, और यहाँ देखो सब बैठे हैं इधर इधर। और ये पेड़ है, इसको चाय देने के लिए सब इसके नीचे बैठेंगे और आराम से मज़े करेंगे। और इधर है पड़वा, देखिए, और पड़वा बना है इधर। और ये पूरा घर बन चुका है और मुझे ये पूरा घर बहुत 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 अच्छा लगा है, ये देखें। और फ्रेंड्स, इन्हें बनाने में बहुत मेहनत लगी है और हमारे इस वीडियो के लिए हमने इतनी मेहनत की है, तो प्लीज़ लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को। तो हमने न्यू घर बनाया है, तो उसके साथ हमने केक भी बनाया है। तो अभी इस केक को कट करेंगे हम। नहीं खाएंगे ये खाना नहीं है, क्या बोलते हैं, दस्तूर कर देते हैं। 1 मिनट, ये हो गया हमारा केक और कितना अच्छा बनाया है हमने खुद। खाना नहीं है हमको, तो खाओ आप खाओ। लो तो ये बना दिया है हमने। तो ये केक कोई, ये लड्डू कोई नहीं खाएगा, तो इसका तो हम तीनों ऑलरेडी इस घर के अंदर बैठे हैं और हमें बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। हम इस घर के अंदर बैठकर बहुत आनंद ले रहे हैं। आप भी ऐसे घर को बनाइएगा और इसके अंदर बैठकर बहुत आनंद लीजिएगा।
और हम है ना इस घर को बनाने के लिए हम 11 बजे बैठे थे और अभी 3 बज चुके हैं। हमने इतनी देर मेहनत